एक गांव में एक लकड़हारा रहता था और पास ही एक बूढ़ी नानी रहती थी। लकड़हारे के पास एक काला कौवा था, जबकि नानी के पास एक सुनहरी चिड़िया थी। नानी रोज चिड़िया को प्यार से दाना और मीठा पानी देती थी। खुश होकर चिड़िया हर सुबह नानी के आंगन में सोने जैसे चमकते सिक्के गिरा देती थी। उधर लकड़हारा अपने कौवे को बासी रोटी और कड़वा पानी देता था और सोचता था कि उसे भी खजाना मिलेगा, लेकिन कौवा उदास रहता और कुछ नहीं लाता। एक दिन लकड़हारे को समझ आया कि लालच नहीं, प्यार और देखभाल ही असली दौलत दिलाती है।